हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL एक एरोस्पेस और रक्षा कंपनी है जो कि भारत सरकार के अधीन काम करती है। कंपनी सैन्य और नागरिक बाजारों के लिए विमान, हेलीकॉप्टर, एवियोनिक्स और संचार उपकरण डिजाइन, विकसित, निर्माण और आपूर्ति करती है। ये विमानों के लिए मरम्मत, रखरखाव और सहायता सेवाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ये भारतीय वायुसेना, भारतीय सेना, भारतीय नौसेना, DRDO, कोस्ट गार्ड, इसरो, बोइंग और एयरबस इंडस्ट्रीज को अपनी सेवा काफी लंबे समय से दे रही है। HAL का मुख्यालय बेंगलुरु, कर्नाटक में मौजूद है। HAL की स्थापना 23 दिसंबर 1940 को हुई थी। ये दुनिया के सबसे पुराने और सबसे बड़े एरोस्पेस और रक्षा निर्माताओं में से एक है। The more and more confidence and the trust which the Honorable Prime Minister has within the country's capabilities, the responsibility of HAL also goes up to that extent. Now that we have exhibited our certain of our range of indigenous product, it is also imperative on our part to rise up to the occasion and see that we deliver the not only the products well in time, the aircrafts well in time to the customers, but also we deliver quality products. And towards that, we are taking quite a lot of initiatives to see that the capacities and the capabilities of the company are enhanced so that we meet both the delivery timelines as well as also to deliver quality products. And this has been the onus of responsibility on HAL, and we are taking all steps towards this direction to realize these two, both to develop the capabilities and to see that the capacities are also enhanced. Bharat ki pramukh raksha vimanan company Hindustan Aeronautics Limited HAL mein बीते 10 सालों में तेजी से बदलाव देखने को मिला है। लाइसेंस के आधार पर विमान बनाने वाली कंपनी अब विमानों को स्वदेश में विकसित करने की दिशा में काफी आगे निकल चुकी है। We will be in a position to deliver 16 aircrafts per annum. We also felt that that is not going to be sufficient in the days to come with Atmanirbhar Bharat and self-reliance being taking the forefront. We thought that we should expedite the deliveries to our customers. So with that intention, we have started the third line in Nasik, with which will produce another 8 aircraft, and the line is all process is already on, and the line will become operational by August 2024. So we will be able to start. We expect the first aircraft to roll out from the factory in the next financial year. And with this, we are confident that we will be able to enhance our capacity to 24 numbers, and we will be in a position to deliver 24 numbers of aircraft LCA Tejas to the defense customers. And in the process, we will also be, the order which is currently in progress, the 83 LCA, we will be able to close the order 1 year ahead of the original contracted delivery schedule. पिछले एक दशक में HAL ने हल्का हेलीकॉप्टर ALH, जिसे रुद्र के नाम से जाना जाता है, लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर LCH, HTT-40 बुनियादी प्रशिक्षण विमान हॉक 1 और डॉर्नियर 228 का सफल निर्माण किया है। आज हम HAL की कुछ ऐसी उपलब्धियों के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसकी बदौलत आजादी के अमृत काल में भारत ने रक्षा क्षेत्र में एक अलग इबारत लिखी है। Tumkuru plant is going to play a big role in the manufacturing of helicopters, and probably in the years to come, India is going to become a global manufacturing hub. There is going to be a range of helicopters need to be manufactured by HAL currently and as well as in the future years to come. All this would mean that there is a need to augment the capacity in a big way, and that is one reason why we have initiated this plant of Tumkuru. And Tumkuru plant is going to play a big role in the manufacturing of helicopters, and probably in the years to come, India is going to become a global manufacturing hub as far as helicopters are concerned, with both Tumkuru and the helicopter factory in Bangalore is concerned. HAL की उपलब्धियों में सबसे बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर फैक्ट्री, जो कि कर्नाटक में मौजूद है। ग्रीनफील्ड हेलीकॉप्टर फैक्ट्री 615 एकड़ भूमि में फैली है, जिसे हेलीकॉप्टर की सभी जरूरतों के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन के उद्देश्य से बनाया गया है। ये भारत का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है। यहाँ शुरुआत में लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर LUH का निर्माण किया जा रहा है। LUH स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया गया है। LUH
तीन टन क्लास का सिंगल इंजन और बहुउद्देशीय उपयोगिता वाला हेलीकॉप्टर है, जिसमें उच्च गतिशीलता की कई विशेषताएं हैं। शुरुआत में ये फैक्ट्री हर साल करीब 30 हेलीकॉप्टर निर्मित करेगी और इसे स्टेप बाय स्टेप 60 और फिर एक साल में 90 हेलीकॉप्टर तक बढ़ाया जा सकता है। That has been one of the biggest contracts which HAL has got in the last Aero India Show 2021, almost for 38,000 crores. And this is going to get the execution time frame is at starting from February 2024. The first aircraft has to be delivered, and we are quite in line with the delivery of first aircraft, and all the activities related to that are going in full swing. So we are confident that as per the schedule, we will be in a position to deliver the first aircraft in February 2024. लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर और भारतीय मल्टी रोल हेलीकॉप्टर जैसे कई हेलीकॉप्टरों का निर्माण करने के लिए आगे भी कई फैक्ट्री का निर्माण भारत में होगा। इसका इस्तेमाल भविष्य में LCH, LUH, सिविल एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर और IMRH के रखरखाव, मरम्मत और ओवरहॉल के लिए भी किया जाएगा। सिविल LUH के संभावित निर्यात की भी इस फैक्ट्री से पूर्ति की जाएगी। 20 साल में 1000 से ज्यादा हेलीकॉप्टर बनाने की योजना है। जी हाँ, HAL की योजना 20 साल की अवधि में 4 लाख करोड़ से ज्यादा के कुल कारोबार के साथ 3 से 15 टन की सीमा में 1000 से ज्यादा हेलीकॉप्टर बनाने की है, जिसका फायदा निश्चित तौर पर आने वाले समय में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर वहां के लोगों को मिलेगा। ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा और इससे देश की रक्षक क्षमताओं को भी काफी बढ़ावा मिलेगा। आपको जानकर हैरानी होगी कि एक समय में HAL घाटे में जा रही थी, पर वर्तमान प्रयासों की बदौलत HAL की रूपरेखा ही बदल गई। आज केवल देश के लिए ही नहीं बल्कि दूसरे देशों के लिए भी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड काम कर रहा है। More and more Atmanirbhar and self-reliant, so that is an opportunity which HAL would like to step in. Having been there in the industry for the last 7 decades, I think it is our responsibility also to step in and see that the vision of Atmanirbhar and self-reliance is achieved. So that is, to that extent it is there, but there are of course challenges. Even today there are certain systems and LRUs which needs to be sourced from the foreign OEMs. Now the current geopolitical situation has also been throwing up certain challenges as far as the supply chain disruptions are concerned. So now this has given us a realization that even those LRUs, line replaceable units, or the subsystems and the other systems which are getting imported, there is an urgent need to indigenize those within the country. So we are taking every effort to see that these challenges which have thrown up because of the geopolitical situation are getting converted into opportunities for HAL and the Indian defense sector. I'm not talking about India HAL as a company, but I'm talking about the aerospace and defense sector within the country. This is an opportunity for us to see that these challenges are met and we are completely indigenized in the next 10 to 15 year time. साल 2023 में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने एक अत्याधुनिक हल्का हेलीकॉप्टर ALH मॉरिशस सरकार को सौंपा था, वो भी समय से पहले। यह भारत सरकार के मित्र देशों को रक्षा निर्यात बढ़ाने के लक्ष्य के अनुरूप है। अत्याधुनिक ALH मार्क 3 हेलीकॉप्टर मॉरिशस पुलिस बल की जरूरतों को पूरा करेगा, खासकर गंभीर परिस्थितियों और आपदा में। HAL और मॉरिशस सरकार के बीच 30 से भी अधिक सालों का मजबूत व्यापारिक रिश्ता है। HAL के हेलीकॉप्टर पहले से ही मॉरिशस में काम कर रहे हैं। HAL नए हेलीकॉप्टर के लिए तकनीकी, लॉजिस्टिक्स और रखरखाव सहायता भी मॉरिशस को दे रहा है। जिस तरह से HAL देश में तेजस का निर्माण कर रही है, इससे देश की क्षमताओं में दुनिया का भरोसा और बढ़ा है। तेजस पूरी दुनिया में धूम मचा रहा है। अमेरिका समेत दुनिया के कई बड़े देशों ने इसमें दिलचस्पी दिखाई है। ये
एक इंजन वाला बहुउद्देशीय लड़ाकू विमान है जो किसी भी परिस्थिति में अपने काम को बखूबी अंजाम देता है। इस विमान ने दुनिया को भारतीय टेक्नोलॉजी की खूबियों से परिचित कराया है। यही वजह है कि दुनिया के बड़े बड़े देश इसमें दिलचस्पी दिखा रहे हैं। This country has been able to design and develop a fighter aircraft way back in the 1960s, Maruth, which HAL has been producing. And subsequently, because of certain strategic reasons, there has been the design and development thing has been taken a backseat, and we started procuring the aircraft. Again, in the 80s, our own design development of fighter aircraft have started, and the sort of technological gap which was there, we are trying to bridge through these projects, and the evolution which it has happened over the last for 30 years when this aircraft has developed, 25 to 30 years, it has really been phenomenal. And today we have got all the confidence and the capabilities to see that a fighter aircraft of a global standards could be built in within the country. It is because of this project which has been there, and with the sort of learnings which we have gained in the last in developing this project, we will be able to build the future programs like LCM Mark II or the AMCA project in a much faster phase. And that is what is required for the country today, for us to become self-reliant in totality. अभी कुछ ही दिन पहले HAL ने भारतीय वायुसेना को पहला LCA तेजस ट्विन सीटर सौंपा। LCA तेजस ट्विन सीटर एक हल्का, हर मौसम में काम आने वाला बहुउद्देशीय 4.5 पीढ़ी का विमान है। इसे भारतीय वायुसेना के प्रशिक्षण और जरूरत पड़ने पर एक लड़ाकू विमान की भूमिका निभाने के लिए डिजाइन किया गया है। इस तरह से भारत ने आत्मनिर्भरता की तरफ एक और कदम बढ़ाया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में सबसे ज्यादा कारोबार किया। 2021-22 के मुकाबले 2022-23 में करीब 26,500 करोड़ का रेवेन्यू HAL ने हासिल किया। गौर करने वाली बात यह है कि दुनिया में सप्लाई चेन में आई दिक्कतों के बावजूद HAL ने यह उपलब्धि हासिल की। कंपनी ने ज्यादा से ज्यादा स्वदेशीकरण पर ध्यान दिया है और पहले से मौजूद सामग्री का भी बेहतर इस्तेमाल किया है। Definitely it was a challenge, and there have been challenges in the initial IPO, but we were quite confident as a company. In fact, we were all very keen to see that this company becomes a listed company. So that has brought in a lot of financial discipline within the company. In fact, there were years when the revenue used to come only in the last quarter. But this sort of listing has made us responsible to see that everyone knows that there has to be a growth which has to be achieved within the country, and that growth has to be consistent over a period of time and not picked in only in the last quarter. And thereby that every quarter we keep monitoring our targets and then meeting our targets, and then also we know that where the profitability has to be made and what the investors are looking at it in terms of growth for the company. So all in all, I would say that with the sort of financial discipline and with the sort of growth oriented strategies which we allow to adopt within the company, the market has received it quite favorably, and that is what is reflected in today's market capitalization. And the most critical part of it is that the customers as well as the Atmanirbhar Bharat also has helped the company, so that the more and more of orders keep coming to the company, and which would mean that the growth prospects of the company also in the years to come is going to be quite good. And that is what the perception of the investor has changed completely from what it was 5 years back and what it is today. और आइए अब आपको दिखाते हैं कि एरोस्पेस और एवियोनिक्स के क्षेत्र में HAL क्या काम कर रही है। एवियोनिक्स आर इंटीग्रल टू मिलिट्री एयरक्राफ्ट एंड देयर कैपेबिलिटीज। ए स्ट्रॉन्ग डोमेस्टिक एवियोनिक्स इंडस्ट्री इज क्रूशियल फॉर नेशनल डिफेंस, एंश्योरिंग दैट ए कंट्री कैन मेंटेन एंड अपग्रेड इट्स मिलिट्री एयरक्राफ्ट इंडिपेंडेंटली विदाउट रिलाइंग ऑन एक्सटर्नल सोर्सेस। फर्दर, avionics is the fastest growing market with an average CAGR of almost 8% with high margin potential, with projected 70 billion market by 2030. Given entry barriers with respect to design and certification of avionics system, it's high time for Indian aerospace and defense ecosystem
to take up avionics R&D and manufacturing on war footing. Avionics is an important component of any flying machine, as it empowers the pilot with critical information, ensures seamless communication, enables precise navigation, all of which are important for any modern aviation platform. Avionics is the backbone of modern aerospace systems and has helped enhancing the capabilities of our defense forces. It has played a vital role in enhancing operational capabilities, situational awareness, and mission success of military aircrafts, cutting across fighters, transport aircrafts, helicopters, and UAVs. भारत मेक इन इंडिया मेड इन इंडिया की रेस में आज काफ़ी आगे निकल चुका है, जिसमें कि एचएएल की भूमिका काफ़ी बड़ी है। जैसे कि इस समय आप देख रहे होंगे मेरे सामने ये प्रचंड हेलीकॉप्टर है, और कैसे इसमें जो लगे हुए इक्विपमेंट्स हैं जिस पर एचएएल काफ़ी डिटेल में काम कर रहा है, इसके बारे में बताने के लिए हमारे साथ में इस वक्त डायरेक्टर इंजीनियर एंड R&D डॉक्टर DK सुनील HAL मौजूद हैं। 70% जो हमारे एयरक्राफ्ट है डिफेंस फोर्सेस के पास, वो HAL बना चुका है और उसको मेंटेन कर रहा है। और एवियोनिक्स के क्षेत्र में करीब 50 साल से हम लोग डेवलपमेंट कर रहे हैं, और जो इंपोर्टेड आइटम्स है उसको हम रिप्लेस कर रहे हैं। हमारे 3 R&D सेंटर्स हैं जो इस पर काम करते हैं, एवियोनिक्स पे स्पेसिफिकली, जो आइडेंटिफिकेशन है, कम्युनिकेशन है, जो भी पायलट यूज़ करता है, जो अटैक हेलीकॉप्टर है जैसे प्रचंड है, इसका जो कैपेबिलिटी है वो पूरा एवियोनिक्स पर निर्भर है। अगर हम अपने व्यूवर्स को बहुत ही साधारण शब्दों में समझाना चाहें एवियोनिक्स की बात कर रहे हैं, देखिए ये दो पायलट अगर बैठे हुए हैं, एक पायलट है एक को पायलट होते हैं साथ में, तो इसके अंदर जो भी सामान लगे हैं, चाहे वो अटैकिंग के हो या फिर आपको सेंसर हो, उस पर HAL ने काम किया। सर हमें अगर समझाना चाहें कौन कौन से आइटम होते हैं जो बेहद ज़रूरी हो। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये ग्लास कॉकपिट जो बोलते हैं, जो डिस्प्ले से पहले के एयरक्राफ्ट में सब डायल्स होते थे, मैकेनिकल डायल्स, तो काफ़ी मुश्किल होता था। तो अभी जो 4 स्क्रीन है, उस स्क्रीन में पूरे एयरक्राफ्ट का इंफॉर्मेशन दिखता है, और जो भी अटैक करना है वो सेंसर्स का डेटा सब दिखता है। मैं आपको दिखा सकता हूँ कि वो जो कॉकपिट वहाँ पर लगा हुआ है, तो पायलट को 4 स्क्रीनों में सब इंफॉर्मेशन मिलता है और वो डिसीजन ले सकता है कि अटैक कैसे करें, कहाँ करें। ये इंटीग्रेटेड एवियोनिक्स एंड डिस्प्ले सूट है, ये हमने इंडिजिनसली डिज़ाइन और डेवलप किया है हमारे HAL में। ये अभी फ़िलहाल हमने LCH प्रचंड प्लेटफॉर्म के लिए डिज़ाइन किया था और उसको प्रूव भी कर लिया है, और अभी हम उसको ALH में भी इंटीग्रेट करने वाले हैं। और बेसिकली इस पूरे आर्किटेक्चर में जो यूनिट है वो हमारा मिशन कंप्यूटर है, ये ब्रेन है उसका, उसके अलावा कंट्रोल एंड डिस्प्ले यूनिट्स और मल्टी फंक्शनल फ्लाइट डिस्प्लेज हैं। तो ये पायलट को हेल्प करेंगे उनके सारे नेविगेशन, सर्विलेंस, अटैक ऑपरेशंस, मिशन मैनेजमेंट, इन सब का, सारे ऑपरेशंस को फुलफिल करने के लिए। सो इट हैज़ फुल कैपेबिलिटी टू परफॉर्म ये सारे रोल्स जो हैं उसके। इसमें इनबिल्ट एल्गोरिथम्स है, इंटीग्रेटेड डिजिटल मैप डिस्प्ले हैं जो सारे नेविगेशन सर्विलेंस सॉल्यूशंस प्रोवाइड करेंगे। तो हेलीकॉप्टर में जो अलग अलग सिस्टम्स रहते हैं, सिस्टम सेंसर्स, ये सारा डेटा इस यूनिट में आता है, मिशन कंप्यूटर में आता है। ये सारा डेटा प्रोसेस होके पायलट को भेजा जाता है थ्रू दिस डिस्प्ले यूनिट्स, सो दैट ही कैन सी व्हाट इज हैपनिंग ऑन द एयरक्राफ्ट, ही विल बी अवेयर ऑफ द सिचुएशन एंड परफॉर्म द ऑपरेशंस। आपकी भूमिका क्या है इसमें HAL के अंदर? HAL के अंदर मैं डिज़ाइन सेंटर में को बिलोंग करती हूँ, तो बेसिकली ये चीज़ें जो हैं ये हमारे ही द्वारा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर ये हमने डिज़ाइन किया हुआ है। इसका कंप्लीट इंडिजिनियस प्रोडक्ट है ये। This is generating 1.2 kilowatt power and it will detect the targets up to 300 kilometers ka range. It is having a secure mode of interrogation and reply processing. So uska hai ek crypto model laga hua rehta hai. Uska based upon key it will identify and whether it is a friend of who. Usko pilot ko color coding change karke usko dikha sakte hai. Agar aisa green laga diya to ye our friend target hai. Other targets will be डिस्प्लेड इन ए डिफरेंट कलर। सर ये सुनने में बहुत छोटी बात लग रही है, लेकिन आप सोचिए कि
कितनी बड़ी तकनीक है कि हम बातचीत के जरिए, कोड्स के जरिए हम ये पता लगाते हैं, क्योंकि ऊपर में आपको कोई बताने वाला नहीं है कि, और ये भी मालूम नहीं है कि सामने आपका दुश्मन है या दोस्त है, तो कोड्स और बातचीत के जरिए। लेकिन इस तकनीक को भी हम बाहर बना रहे थे, लेकिन अब भारत ने इस पर भी अपनी पहुंच पा ली। आज तो हर एक एयरक्राफ्ट और इसमें हमारा इंडिजिनस वाला आइटम ही है, इम्पोर्ट कुछ भी नहीं होता है, एब्सोल्युटली कुछ भी इम्पोर्टेड नहीं है, सब हमारे देश में ही बनता है। डॉक्टर डी के सुनील, डायरेक्टर इंजीनियर एंड R&D के हेड ऑफ डिपार्टमेंट होने की वजह से आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ये जो आत्मनिर्भरता का जो बुलावा आया है, ये बहुत ज़रूरी है, और जो प्रधानमंत्री ने दिया है कि सब इंडिया में बनना है, तो इसीलिए आप देखिए एक पॉजिटिव इंडिजिनाइजेशन लिस्ट भी बनाया गया है, जिसकी इतने सालों के बाद ये इम्पोर्ट स्टॉप हो जाएगा। तो ये हमारे लिए स्फूर्ति है कि ऐसा एक प्रोडक्ट जो ऑलरेडी इम्पोर्ट हो रहा है, उसको बनाना चाहिए और उसको एयरक्राफ्ट में लगाना है। तो हमारे लिए ये बहुत बड़ी हेल्प है जो सरकार ने ये नीति बनाई है, तो हम तो इस पर अब डट कर काम कर रहे हैं, और आगे 4-5 सालों में आप देखेंगे कि जितने भी एयरक्राफ्ट में एवियोनिक्स है, कंपोनेंट्स है, हम उसको इंडिजनाइज करेंगे और उसको भारत में ही बनाएंगे।